कवीनामुपमश्रवस्तमं ज्येष्ठराजं ब्रह्मणां ब्रह्मणस्पतान शृण्वन्नुदिभिस्येदसादनम् ॐ श्रीमहागणपते नमः। सरस्वत्ये नमो नित्यं भद्रकाल्यै नमो नमः। वेदवेदान्तवेदाङ्ग विद्यास्थानेभ्यै च ॐ नमः प्रणवार्थाय शुद्धज्ञानैकमूर्तये निर्मलाय प्रशान्ताय दक्षिणामूर्तये नमः। योगुरु स शिवः प्रोक्तः यशिवः स गुरुस्मृतः। विकल्पं यस्तु कुर्वीत स नरो गुरुतल्पगः। ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। ॐ नमः शिवाय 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 ॐ नमः
नमः शिवाय, ओम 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 नमः शिवाय, नमः पार्वती पते हर हर महादेव। श्री सद्गुरुनाथ महाराज की पहला श्लोक। चूड़ोत्तम सित चंद्र चारु कलिका चंचच्छिखा भास्वरः लीलादग्ध विलोल काम शलभः श्रेयो दशाग्रे स्फुरन् अन्तःस्फूर्जदपार मोहतिमिरा प्राग्भारमुच्चाटयन् चेतस्सद्मि योगिनां विजयते ज्ञान प्रदीपो हरः। पेज 41, 65 वर्स। चेतश्चिन्तय मामाहरमां सकृदैमां अस्थायिनीमास्थया भूपालभ्रुकुटीकुटीविहरण व्यापारपण्याङ्गनां कन्तः कञ्चुकिन्ना प्रविश्य भवन द्वाराणि वाराणसी रत्या पङ्क्तिषु पाणिपात्रपतितां भिक्षामपेक्षामहे। चेतश्चिन्तय मारामां सकृदैमां अस्थायिनीमास्थया भूपालभ्रुकुटीकुटीविहरण व्यापारपण्याङ्गनां कन्थाकञ्चुकिनः प्रविश्य भवन द्वाराणि वाराणसी रत्या पङ्क्तिषु पाणिपात्रपतितां भिक्षामपेक्षामहे, भिक्षामपेक्षामहे। सो दी मीन्स इज डिसाइडेड
by the end only. Dispassion or the emptying of the mind is required because we have to fill in the knowledge of the self in that mind. Without the knowledge of the self, the life will be giving us more transmigration. So, without the knowing that I am of the nature of Brahman, we will be flung in the cycle of birth and death, old age, young age, child, will again become child, will again become old person, will again become called samsar. So the process of, we are in a process of transition of I, not situational. Everything I feel in me is changing, in me. If I say in the world it is changing, then it is different matter. But in me it is changing, that is what is called samsara. So whole effort is to create and cultivate a mind for removal of this changing I, this transitory I, this demanding I, this sagging eye, this lifted eye, this relative eye, this happy eye, this unhappy eye, this bodily eye, this emotional eye, this sad eye, this animal eye, this man eye. Well, how long will it continue? So he is saying, Cheta is in vocative case. So vocative means Sambodhan Vibhakti. So what is saying? He is addressing to his mind. So the whole art of living is art of neglecting the negligible. Art of living is art of neglecting the negligible and evaluating the valuable. Neglecting the negligible and evaluating the valuable. What is most valuable, I evaluate that. And what is negligible, I neglect that. Not physically, but intellectually and emotionally. Intellectually and emotional negligence. I don't give any much value to it. As if something is, as I give the example of a ticket, once you have traveled that journey, that ticket is worth throwing now in the dustbin. So you have, that is no value because it cannot take you anywhere. As long as you had the ticket before the flight, that ticket was required at each step. So in immigration it is required, in entry it is required, in going to the aircraft is required, everywhere you require, because you have to go at some place. But once you have reached the destination, that ticket is now not redundant but totally useless. So similarly, all these things of the world, that does not have any, it cannot take you to some joyous destination. There is nothing called joyous destination by this ticket of sense objects, etc. And therefore, Bhartrihari is giving us the training to neglect the negligible. So, Vairag Shatakam is the intellectual training session so that you don't have too much of importance for something which is not having the completeness. It is like the used ticket. I don't have to go because it will not give me anything. It is not going to give me anything important and valuable.
This is a thinking method. It is not that any big principle is enunciated, but more than any logic or principle, he is training my mind and creating a track inside and revealing that these things do not have any intrinsic value. World does not have any intrinsic joy. It is an imposed joy. It is a superimposed joy. It is an imaginary joy. Intrinsic means that which does not go. Like fire has intrinsic heat, but the water which you have heated in the fire, that has an incidental heat. It is not having intrinsic heat. Intrinsic heat, that means fire will be hot irrespective of time, place, object around. But the water will be hot only when it is in contact with the vessel which was hot. So it has incidental heat, and fire has intrinsic heat. Similarly, the joys of the world have incidental joy. It needs vasana, desires, situation, mind, body, then you feel there is enjoyment. But the joy in the self is intrinsic joy. This is the point which will be driven in the following verses. Okay. So now he is saying, who is saying? Sudji. Bhartruhari, not Sudji. Sudji is saying, so chetaha ma ramam chintaya. Aap Rama ji ki chintan mat kariye. Rama matlab Lakshmi ji. Paise ki aap chintan mat kariye. Don't go after goodies. Remain good only. Don't go after goodies. Okay, you can cook. Don't be after cookies. Remain big. Don't be after big wigs. So, cheta chintaya. Na, this ja chintaya is ma chintaya. Don't say chintaya. Ma, don't remember. Don't ruminate. Don't think that it has lot of joy. Here chintaya means thinking of something which is sugbuddhi in that. क्या मजा आ जाएगा, ऐसा मिलेगा. यू आर जस्ट यू नो अंदर अंदर बना रहे हैं, मजा आएगा उसमें. सो मच ऑफ जॉय इज देयर. दैट इज कॉल्ड व्हाई. सी द एडजेक्टिव ऑफ रमाम. सकृत, सकृत मीन्स इवन फॉर अ मोमेंट. डोंट चिंत. अस्थाई नीम आस्थया. आस्था मीन्स विथ फेथ. डोंट चिंतन, डोंट हैव चिंतन. डू विथ फेथ. आस्था, आस्थया थर्ड केस. विथ फेथ डोंट चिंता. उसमें विश्वास मत रखो आप. जाता धोखा खा जाओगे. कोई धोखा देता नहीं, आप धोखा खाते हो. धोखा देना अलग है, धोखा खाना अलग है. बोले ही चीटेड मी. यू ही चीटेड इज वन थिंग, बट यू फेल्ट चीटेड इज अनदर थिंग. ही मे हैव चीटेड फ्रॉम आउटसाइड, बट यू फेल्ट चीटेड बिकॉज यू हैड फेथ इन इट. इफ यू हैड नो फेथ, देन यू वॉन्ट बी फीलिंग चीटेड. Ramji did not feel cheated by Kekai. Ramji did not feel cheated by, although she cheated, but he did not feel cheated. Dhokha unko nahi mila, dhokha unko nahi laga, kyunki unhone vishwas hi nahi kiya tha. So chetaya mam, chintay mam ramam, asthaini, because it is fickle, chanchala hai. Lakshmi ji ka yeh ek naam hai, chanchala. Chanchala matlab? आज है कल नहीं है. Why? Because when it is said Lakshmi ji is chanchala, so sometime nobody is there who had no money problem at any time, whether he is the richest person, whether he is anybody. Sometime money is more, sometime it is less, sometime it is more or less. Sometimes it is in plenty, sometimes it is in hardly there. Money का ऐसा ही चक्कर है. Sometimes, because why it is like that? Because prarabdha is made out of karma, and karma that I have done, that itself was chanchal. Some good actions were there, some bad actions were there, some very very good actions were there. So the fruits that come, that has fickleness in it. It is a flickering fruits are there.
then therefore sometimes something is in luxury, sometimes is in paucity. So why to depend on something? Why to sit on the, what is it called, boat which is broken or which can be broken at any time, in, and that too in the ocean? Ocean is meant for big ships, not for a small boat. So in the samsar sagar, why to use this small rugged boat? क्या बोलते उसको, टूटी फूटी बोट को, राफ्ट, हाँ राफ्ट इज देयर, व्हाई टू सिट ऑन दैट राफ्ट? चेतश्चिन्तय माम मारमाम सकृदिमाम अस्थायिनी मास्तया भूपाल ब्रुकटी कुटी विहरण व्यापार पण्यांगनाम। देखो ध्यान देना, money is not censored, the attachment and sugbuddhi in the money is censored, that money will give me complete joy. This notion has been censored, that if I have money, I have everything. This notion is, money is meant for some infrastructure, money is meant for some kind of seva, you need money for that. But money is not, there are three departments I feel. One is infrastructural department, other is emotional department, and third is gyan department of our life. So of our life, one is that in our life there is something called I have a house, I have a car, or I have clothes, or I travel in this manner. So you need some infrastructure in your living also. The way you dress, the way you eat, whatever you eat, whatever you dress, whatever you, where you live, your standard of living is there. So you need a minimum, supposing you need a minimum standard of living, supposing. So this is one area. Second area, emotional area is there, where mental zone is different and physical zone is different. More you can separate these two zones, more you will be free from the prarabdha. Prarabdha will give you physical zone, but mental zone you have to create. And mental zone, bigger, more evolved you are, more you will free the mental zone from the physical zone. Physical zone is not in your hand, but mental zone is in your hand. If the joy and sorrow do not live in physical zone, they live in the mental zone. And therefore, by changing the physical zone, your mental zone won't be changed. Just because you are physically comfortable, that doesn't mean you are mentally happy. Mental happiness is decided by rag, dvesh, ahankar, kaam, krodh, irsha. Lesser are these things, more you will be at ease in yourself. But if you allow your mental zone to be clouded by the physical zone, then that is called the slavery of the person with the outer thing. This distance between the MZ and PZ is called your sadhana. Bole, what is MZ? Mental zone. Okay. And PZ? Physical zone. Okay. Let me write, I'll forget. So, this mental zone and physical zone, more you can distance. And this distance was in Sudhamaji's life. This distance was in Bhagwan Ram's life. This distance was in Lakshmanji's life. This distance was in Bharatji's life. More you can enrich your mental zone with the best of the thoughts, with the best of the bhava, with something stable, with something deeper. And that deeper and stable is either God or the knowledge of the self. So more I can take away the weeds of that mental zone, our kaam, apeksha, krodh, etc. So more you will not try to relate that outer thing is not there, therefore I am unhappy. You
you try to bring the cause and effect relationship between physical zone and mental zone. So this, we have to break this cause and effect relationship, that because the outer situation is very conducive, I have riches, therefore I will be happy. So outer situation has become a cause and inner joy has become an effect. Outer situation is not very good today, I was insulted, or the body was insulted, or I am in loans, or I am not well physically, and therefore mentally I am sad. This, when you make the outer world the cause and inner zone the effect, then that is called your failure of doing sadhana or understanding the issues as it is. We have mixed the two issues in life. And that is a very difficult portion, to separate these two issues. These issues should not be mixed up. They are totally different matter. One is panchmahabhutatmak, other is jnanatmak. So jnan does not mix with panchmahabhut, or consciousness does not mix with panchmahabhut. And both, and what is done by third thing I said was intellectual zone or spiritual zone, IZ or SZ. This helps to make you emotionally independent, and this is called your beautiful living is there. And therefore Bhagwan says, dukkheshu anudvignamana sukheshu vigataspraha vitrag bhayakrodha istit dhirmuni ruchyate. अब कैसे ये होगा? ही भजन आ जाता है, ही प्रसाद बुद्धि आ जाती है. ठीक है, भगवान का प्रसाद है, उसको हम स्वीकार कर लेते हैं. ठीक है, हमारे पास भजन का रस है, आई एम नॉट डिपेंडेंट मोर. यू हैव द इनसाइट. किसी के घर में अच्छा खाना रोज बनेगा तो बाहर नहीं जाएगा ज़्यादा. सपोजिंग इन योर हाउस वेरी नाइस फूड इज देयर, नॉट लाइक द फूड दिस प्लेस. इन द हाउस, when the nice food is there, then you will not think of the food which I had at that time or which I will go there. वो तो जब घर में खाना नहीं बनेगा तब फिर याद आएगी कि चलो बाहर चलते हैं. I'll go out somewhere and eat. किसी की वाइफ बड़ी झगड़ा करती है, then he will think of going out continuously. झगड़ालू वाइफ, she is quite a, what shall I say, quite a complex kind of mind is there. A lot of complaints, reaction, demands. Then you will try to leave that person as fast as possible. Bahar chalte hain, ghar mein humko nahi rehna hai, dimag kharab ho jata. Similarly, when your mind does not have the source of joy, inherent source of, indigenous source of joy, and that is, you have that, and then I superimpose that joy outside and I try to get something, aur phir hum jo hai uske sath attach ho jate hain. But after getting attached, I am having apeksha. After apeksha, I feel I should have it or I should not have it. Phir the problems start ho jati hamari, hai ki nahi? तो दिस इज कॉल्ड, नीप आदमी उसके साथ फंस गया. फंसना मतलब क्या? दैट इमोशन आर इंटेंगल्ड विथ समथिंग फिजिकल. द रॉन्ग कॉज एंड इफेक्ट रिलेशन बिटवीन द आउटर वर्ल्ड एंड द इनर माइंड इज कॉल्ड योर अटैचमेंट, योर इंटेंगलमेंट. यू आर कॉट अप, यू आर ट्रैप्ड इन दैट. Through the person, through the situation, through the karma, you are trapped. Something has trapped you. So I have to build up my own inner self, that I am not trapped, I am not victim of something. This de-victimizing from the situation is your progress. You don't feel victimized by any loss of something. You don't feel that I have a loss because outer thing is lost, or I have gained because outer thing is gained.
My inner gain is so full that I don't feel that there is called I loss. I loss is not there. So why this frail goddess of fortune is so untrustworthy? Because Bhupal Bhrukuti Kuti Viharana Vyapar Panyanganam. This is one word. This is samas. I'll not go into it. So what is that? Because she sells herself by what? While moving in her journey, by the wrinkle or by the sign of the eyebrows of the king. King ne aisa kar diya to paisa mil gaya, aisa kiya to paisa khatam ho gaya. Dekho, Bhupal Bhrukuti, Bhrukuti means the eyebrows, and kuti means knotted, wrinkled, knotted eyebrows, aise, like this. Paisa chhin lo, snatch money, ye de do. So Bhupal Bhrukuti Kuti Viharan Vyapar Panyanganam. Vyapar Panyanganam. She has sold herself. What do you mean by that? Means that, just now I say, the prarabdha is such that prarabdha expresses to the king. So prarabdha is very flimsy. You don't know how you will be getting something or how you will be losing something. The prarabdha is not a very dependable area. Prarabdha is very undependable of anybody. Aaya hai, khatam ho gaya. Khatam ho gaya. Duniya ka ek hame naam aata hai, hai nahi hai. Isi ka naam prarabdha. Isi ka naam sansaar hai. Bole to nahi rahe, sansaar isi ko bolte hai. Wo to hai, naya aa gaya, isi ka naam sansaar. Dur hai, paas hai. This is called sansaar. Koi cheez bahut dur thi, ekdam paas aa gayi. This place was far away, ab ekdam paas aa gayi. Haan, 3 months back, January was appearing. Arey, bahut abhi time hai January. To Bhagwat Saptah hai, yahan wahan, ab January aa gayi. To dur time tha, paas aa gaya. दूर पास आ गया, और जो पास था वो दूर लग रहा है. बोले भागवत तो कब की हो गई, खत्म हो गया, पूरा हो गया. पोर्ट ब्लेयर भी हो गया, तिरुवन्नमलाई भी हो गई, हाँ मलाई नहीं मिली. तो इसी का नाम संसार. तो भूपाल प्रकोटी कुटी विहरण व्यापार व्यापार पण्यांगनाम. अंडरस्टूड? उस पर वो पता नहीं इतनी जल्दी आ जाएगी, इतनी जल्दी चली जाएगी. एक जने, देयर वाज वेरी रिच पर्सन इन मथुरा. सो इन हिज हाउस, दिस वाज 70-60 ईयर बैक, सम द हेड ऑफ द फैमिली डाइड. दे ऑल वेंट टू द क्रीमेशन ग्राउंड, शमशान गए. जब वापस आए, all the wealth and everything was looted. मतलब जो गए वो तो गए, उनके साथ पैसा भी गया. इतनी जल्दी वो भी चला गया. पता नहीं क्या हो जाए. Few years back, I think, many banks got bankrupt. Banks ख़त्म हो गए. वो पता नहीं क्या हो जाए किसी का. So the हम क्या करें फिर. थर्ड लाइन इज लिटिल बहुत. कंथा कंचुकिना प्रविश्य भवन द्वाराणि वाराणसी रथ्या पंक्तिषु पाणि पात्र पतिताम भिक्षामपेक्षामहे. अब दिस इज फॉर अ सन्यासी. उसको ट्रांसलेशन मत पढ़ना. दिस इज फॉर अ सन्यासी. क्या है? बोले अब जो सन्यासी के लिए वो बता रहे हैं कितना उसका भाग्य है. वॉट इज द मीनिंग ऑफ दैट? प्लीज, आई हैव टोल्ड मेनी टाइम्स दैट प्रवृत्ति शुड कल्मिनेट इन निवृत्ति. दिस इज द प्रोग्रेस. इफ यू आर ड्राइविंग इन द राइट डायरेक्शन, सम टाइम विल कम वेयर योर व्हीकल विल स्टॉप. देन ओनली यू आर इन यात्रा, अदरवाइज यू आर इन वॉन्डरिंग. तुम भटक गए हो कहीं, बार बार चले रहे हो, मिल ही नहीं रहे हैं, घर कहाँ है, कहीं विश्राम ही नहीं मिल रहा है.
कहीं होना चाहिए जहां मन रुक जाए. सो यू स्टार्ट विद द मैन ऑफ सेल्फिश एक्शन. फ्रॉम मैन ऑफ सेल्फिश एक्शन यू बिकम मैन ऑफ डेडिकेटेड एक्शन. कि हम उनके लिए जीते हैं, भगवान के लिए जीते हैं, गुरु के लिए जीते हैं. दिस इज माई डेडिकेटेड एंड डिवोटेड एक्शन. अभी भी रजोगुण है बट रजोगुण इज अंडर द कैनोपी ऑफ सत्वगुण एंड नॉट अहंकार. अहंकार इज नॉट ड्राइवर. अहंकार हैज गॉन इन द बैक सीट एंड ड्राइवर हैज बिकम माई डेडिकेटेड एक्शंस. दिस इज द सेकेंड स्टेज. थर्ड स्टेज इज वेन रजोगुण लेसेंस देन यू बिकम उपासक. You start sitting and doing more sadhana, more jap you can do, more paath you can do, more puja you can do. This is called man of devotion. After you have become man of devotion, your mind has become focused, you can go in yourself for longer time, your rajogun has subsided, tamogun has subsided, and you have become man of jigyasa. What is the self? What is atma? Swamin namaste natalok bandho karunya sindho patitau bhavapto. Then you go to the teacher. Because of your good actions and because of the faith in you, teacher is sent who teaches you the Upanishads. So you have become man of listening, man of contemplation, and man of meditation. And slowly as you progress, all the pichli cheez chhootti ja rahi hai. Jaise ladka aage badhta hai, uske dress chhote hote jaate hain, uski pichli kitab chhote hote jaati hai, chhootti jaati hai. Pichli kitab chhoot gayi, dress chhoot gaya. उसकी जो पेन पेंसिल पुरानी थी, कलर करने वाला जो था वो छूट गया. वो क्या बोलते हैं, हाँ नहीं, स्केच पेन नहीं, वो क्या जो खींचते थे, डो, क्ले डो. वो क्ले डो भी छूट गया, उसका कैरम भी छूट गया, उसका छोटा वाला जो डॉल था गुड़िया गुड्डी की शादी करवाया था वो भी छूट गया. करवाया तुमने शादी? नहीं करवाया था. करवाया था. अरे शादी होती, बारात आती है, बच्चे घर में रहते हैं, वो छूट गया उसका. जब बच्चे सब कजिन्स मिलते हैं तो गुड़िया आती, फिर शादी होती है, फिर वहाँ खाना बनता है. इतनी बड़ी बटलोई होती है, इतनी बड़े चम्मच होते हैं, उसमें खाना बनता है. वो सर्व होता है. सो फिर आप आगे बढ़ गए, फिर आप 10th क्लास में पहुंच गए हैं. सो योर ऑल दी प्रायर थिंग्स आर स्लोली बींग नॉट, यू आर नॉट लीविंग इट, दे गॉट लेफ्ट. इट इज नॉट, आई एम कॉन्शियसली, हमें करता नहीं है कि हमने छोड़ा उसको, वो सब छूट गया. वो कहाँ गया पता नहीं, हमारा पुराना कपड़ा कहाँ गया. हम नहीं उसको पहन सकते, हम टू बिग फॉर दैट स्मॉल क्लॉथ. वो कहाँ गया पता नहीं. तो सिमिलरली एज यू प्रोग्रेस फ्रॉम मैन ऑफ सेल्फिश एक्शन टू मैन ऑफ डेडिकेटेड एक्शन टू मैन ऑफ डिवोशन टू मैन ऑफ इंक्वायरी टू मैन ऑफ लिसनिंग टू मैन ऑफ मेडिटेशन, स्लोली स्लोली यू आर टेंडिंग फ्रॉम प्रवृत्ति टू निवृत्ति. You are tending from many to one. You are tending from outside to inside. You are tending from action to actionlessness. ये progress हो गई आपके. From dependence to independence. अब नहीं चाहिए हमें उतनी चीज, नहीं चाहिए. अब हमें घर नहीं चाहिए. अब हमें लोग नहीं चाहिए. अब हमें तालियां नहीं चाहिए जो हमें मैन ऑफ सेल्फिश एक्शन में चाहिए थी. मैन ऑफ सेल्फिश डेडिकेटेड एक्शन में हमको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए था, हमें नहीं चाहिए. आई डोंट नीड एनी पर्टिकुलर इंफ्रास्ट्रक्चर नाउ.
वेयर आई नीड अ रिस्पॉन्सिस फ्रॉम द पीपल टू होल्ड माई माइंड टू इनकरेज मी, कोई तारीफ करे, ये सब छूट गया। और आपको ज्ञान जब होने लगा उसके बारे में, अब ये सन्यासी क्या करता है, ये हाईएस्ट स्टेज है ये सब। कंथा कंचुक न प्रविश्य, ही हैज रैग्ड गारमेंट्स। कंथा कंचुकिना मीन्स द गारमेंट विच इज सोन फ्रॉम वेरियस काइंड ऑफ टैटर्ड क्लोथ्स। एंड वेयर ही गोज टू वाराणसी। प्रविश्य भवन द्वाराणि वाराणसी, रथ्या पंक्तिषु इन द स्ट्रीट्स ऑफ वाराणसी। उसके में कुछ तीन चीज बहुत बढ़ गई उसकी, उसका फेथ बहुत बढ़ गया, उसकी टॉलरेंस बहुत बढ़ गई। फेथ बढ़ गया, उसकी तितिक्षा बहुत बढ़ गई, हाँ, और उसकी मेडिटेशन या भगवान में रिविलिंग बढ़ गई है। विद दिस थ्री थिंग्स ही हैज बिकम नाउ भिक्षु। वेदांत वाक्येषु सदा रमन्तः, भिक्षान्न मात्रेण चतुष्टिमन्तः, अशोकवन्तः, करुणैकवन्तः, कौपीनवन्तः, खलु भाग्यवन्तः। ही इज दैट स्टेज नाउ। तो किसमें खाना खाता है, हाँ, प्लेट में कि सोने में कि चांदी में? पाणी पात्र पतिताम, ये पात्र उसका हाथ का बना हुआ है, पाणी पात्र। बोले पाणी पात्र, लेट ही इज वेटिंग, भिक्षाम अपेक्षा में, उसकी अपेक्षा बस एक ही है कि कोई हमको भोजन दे दे बस समय से। उसकी न यश की अपेक्षा, न प्रशंसा की अपेक्षा, न उसकी अपेक्षा कोई अच्छा हमें कार मिल जाए, न अपेक्षा पत्नी की, न बेटे की, न बेटी की, न कोई हवाई जहाज की, न कोई होटल की। उसकी अपेक्षा है कि पाणी पात्र पतिताम भिक्षाम। भिक्षाम कैसी हो? बोले हमारे इस हाथ में पाणी पात्र, कितना अच्छा शब्द बनाया, पाणी पात्र पतिताम, लेट द भिक्षा बी फॉलिंग इन दिस पाम्स। देखो इतना निष्काम हो गया वो, ठीक है ना। दिस द स्टेजेस ही हैज गॉन। तो ऐसे नहीं कि आज एक है कोई, अगर चल ऐसा ही नहीं, ऐसा है कि कई जन्म के बाद होता है। बहु नाम जन्म नामांते ज्ञानवान माम प्रबद्धते। उसकी अच्छा इस तरह से रहने के लिए यू नीड लॉट ऑफ तितिक्षा, यू नीड टू बी वेरी टॉलरेंट ऑफ हीट एंड कोल्ड, ऑफ अपमान होगा मान होगा। तितिक्षा सेकेंड कहता श्रद्धा, भगवान ने बहुत भक्ति चाहिए, एंड भगवान विल गिव। एंड थर्ड वॉज नॉलेज इन द सेल्फ, इज अबाइडिंग इन गॉड एट ऑल टाइम। तब वो फ्री है सब जगह से। दिस इज द जर्नी ऑफ अ पर्सन, यू शुड बी इन अ जर्नी फ्रॉम मेनी टू वन, ठीक है ना। भिक्षाम अपेक्षा मही महे, सो ही इज लेटस, दिस इज इन फर्स्ट पर्सन। वो अपने लिए बोल लेंगे, हम लोग ऐसे रहेंगे। दिस इज आई होप दिस वर्स इज क्लियर। इसमें प्रिंसिपल्स बताया है, लाइफ इज शून कहाँ से कहाँ होता है। अगला श्लोक, नेक्स्ट श्लोक। अग्रे गीतम सरस कवय पार्श्वोर्दाक्षिणात्या पश्चालीलावलयरणितं चामरग्राहिणीनां यद्यस्त्वेवं कुरु भवरसास्वादनीलं पटत्वं नो चेचेतः प्रविश सहसा निर्विकल्पे समाधौ। फिर से बोल देते हैं। अग्रे गीतं सरस कवयः पार्श्वोर्दाक्षिणात्याः पश्चालीलावलयरणितं चामरग्राहिणीनां यद्यस्त्वेवं कुरु भवरस स्वादनीलं पटत्वं नो चेचेतः प्रविश सहसा निर्विकल्पे समाधौ। नाउ ही इज कंपेयरिंग द टू काइंड्स ऑफ लाइफ। वन इज द लाइफ ऑफ
श्रेयस एंड अदर इज द लाइफ ऑफ बोलो प्रेयस। बोले हाँ सुना है ये शब्द कहीं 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 सुना है, नहीं तो सुना सुना है। तो समबडी इज देयर हु हैज उसकी लग्जरी सुनो जरा सा, क्या लग्जरी उसकी, अग्रे गीतम, समबडी सिंगिंग इज सम गीत, आई यू कैन बी प्रेज और सम गीत, लोकगीत, नॉट भगवान गीत, लोकगीत है ना, गाने वाले भी अच्छा होना चाहिए। हाँ सरस कवि, स्वीट स्किलफुल पोएटिस्ट, यानी कि ऐसा गायक दिमाग खराब हो गया तो सरस कवया ऐसे कई जगह लोग गाने लगते हैं, जिनको ना गाना हो उनको नहीं गाना तो नहीं गाना चाहिए सबके सामने, चाहे भजन ही क्यों ना हो, अकेले में गाएं, दूसरे को दुख दे रहे हैं वो, दूसरे के का फायदा उठा रहे हैं, दूसरे की भक्ति का दे आर टेकिंग एडवांटेज ऑफ अदर्स डिवोशन। ऐसा गाते हैं कि लगता है कि उसको मारे खूब तो ऐसा नहीं गाना चाहिए। इस पर मतलब योग्यता एंड इच्छा शुड गो टुगेदर, इच्छा बहुत है योग्यता नहीं है, गला ना गला है ना सुर है ना ताल है सुर ताल हो तब गाओ थोड़ा सा, नहीं तो ना गाओ। और एंड प्रॉब्लम इज दोज हु डोंट नो सिंगिंग देयर सॉन्ग्स आर वेरी लॉन्ग, वो खत्म ही नहीं होता, एक के बाद दूसरा पैरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, खत्म ही नहीं होगा, यू वंडर व्हेन दिस विल गेट ओवर एंड आई विल गेट रिलीफ। सो समबडी इज देयर और समबडी सिंग्स वेरी नाइसली, यू फील यू शुड नॉट एंड। अरे और सुनाओ भाई कुछ, वाह क्या गाया है। तो इन्होंने कोई बहुत अच्छा पोएट है, अग्रे गीतम सरस कवयः, सो समबडी सिंगिंग, समबडी इज प्रीजिंग यू। अच्छा पार्श्वोर्दाक्षिणात्या, सम सॉन्ग्स आर देयर एंड सम पोएट्स हैव कम फ्रॉम साउथ, दाक्षिणात्याया पार्श्व साइड में, साइड में कुछ और लोग भी अच्छी बात कर रहे हैं, कुछ पोएट हैं ये भी कर रहे हैं, आसपास अच्छा बोलने वाले हैं, मतलब पांच सुख होता है, शब्द स्पर्श रूप रस गंध, अराउंड यू देर आर फाइव काइंड ऑफ जॉय, नाइस वर्ड्स यू लिसन इज कॉल्ड बिगेस्ट जॉय इन मटीरियल वर्ल्ड इज लिसनिंग टू समथिंग गुड, स्वीट वर्ड्स ऑफ अदर्स, स्वीट वाइफ में नॉट बी गुड लुकिंग बट हर स्वीट वर्ड्स विल मेक यू वेरी कंफर्टेबल, बिगेस्ट रिलीफ इज स्वीट वर्ड, बड़े रूप ना हो लेकिन शब्द अच्छा हो, रूप थर्ड नंबर पे आता है, शब्द अच्छा हो, अच्छे से बोले वो, कहाँ जा रहे हैं ऐसे बोले, कहाँ जा रहे हैं कल तो गए थे ऐसे नहीं, तो पार्श्वोर दाक्षिणात्याह शब्द सुख उसको बोलते हैं। दूसरा क्या था, स्पर्श सुख, समथिंग नाइस शुड बी देयर, टेबल वगैरह ठीक ठाक हो, ऐसा शार्प था कि हाथ ही कट गया यहाँ, सम पीपल आर देयर सम फर्नीचर द साइड्स आर नॉट प्रॉपरली टेम्पर्ड सो उसमें हाथ ही कट जाता है, स्पर्श का भी सुख होता है, सोफा हो बढ़िया है सब, शब्द स्पर्श। तीसरा है रूप सुख होता है, द टेबल इज गुड, द चेयर इज गुड, द रूम इज गुड, द पीपल आर लिटिल प्रेजेंटेबल आई विल से, ये नहीं कि नहा गए बिना नहाए धोए से घूम रहे हैं हाफ पैंट पहन के, ऐसे ऐसे राक्षस ऐसा नहीं होना चाहिए। सो जरा सा वेल ड्रेस्ड हो, अच्छे से ठीक ठाक पहने हो, सो इसको बोलते हैं रूप सुख, क्या है हाँ रूप सुख। अब अगला क्या था, रस सुख, समथिंग शुड बी गुड इन व्हेन यू ईट, थोड़ा ठीक ठाक भोजन हो, देन गंध सुख इज देयर, देयर इज प्लेजेंट शुड बी देयर, व्हाट इज द होल थिंग इज कॉल्ड इन मॉडर्न टर्म्स गुड डिमेनर इज देयर, एम्बियंस इज गुड, एम्बियंस वॉज वेरी गुड, सब बहुत अच्छा एम्बियंस है। फिर क्या है, पश्चालीलावलयरणितम चामरग्राहिणाम, तो आगे हो गए साइड में, पीछे कौन है, पीछे कुछ सुंदर लेडीज हैं, अच्छा और वो चमर लिए हैं, द फैंस आर देयर, अच्छा वो फैन कर रही है, नहीं केवल फैन नहीं कर रही हैं, उनके हाथ में ब्रेसलेट्स हैं,
सुंदर सुंदर ब्रेसलेट्स हैं। हाँ, और ब्रेसलेट आवाज करे, टुंग टुंग आवाज आ, रणितम, टिंकलिंग ऑफ द मूविंग ब्रेसलेट। देखो ये शब्द दोनों तरफ से, एक तो वो भी बोल रहे हैं, ये भी बोल रहे हैं, तीन तरफ से शब्द हो रहा है। ये स्पर्श हो गया, रूप भी अच्छा है, गंध भी, परफ्यूम लगा के आएंगे, यानी स्पर्श भी अच्छा है। देखो क्या लिखा, पश्चा लीला वलय रणितम। वलय मीन्स ब्रेसलेट, लीला मीन्स मूविंग, एंड रणितम मीन्स वर्ड, टिंकलिंग, टिंग टिंग टिंग, झिमझुम आवाज आती है, बहुत मीठी सी आवाज लगती है, झिमझिम। जब नाइस ब्रेसलेट्स आर देयर, द मेन टिंकलिंग साउंड इज देयर, ऐसे से छिन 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 आवाज आती है। सुना है? सो पश्चा लीलय लीला वलय रणितम चामर ग्राहिणाम, ऐसे वो ला रही है, चावर, चावर मतलब जो फैन होता है ना, याक का जो बना हुआ है, ये नहीं कि पंखा मुंह पे मार दिया, वैसा नहीं था चश्मा गिर गया, वो नहीं था ऐसे लोग आ जाते हैं, अब तुम चश्मा तोड़ो उसी में तुम्हारी हवा चली गई चश्मा भी तोड़ दिया चामर चामर ग्राहिणी, वो भी कला होती है धीरे धीरे। हर तरफ हवा हो, हर तरफ ये हो, नहीं पीछे ही हवा हो गई तो बाल बिगाड़ दिया। ऐसा नहीं होना चाहिए। बोले यद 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 यदि अस्तु एवं कुरु यदि यदि अस्तु, इफ यू आर लाइक दैट, अगर तुमको बहुत रस आ रहा है, यदि अस्तु एवं इफ यू फील इट इज वेरी गुड, कुरु भवर स्वादने लंपटत्वम, बी अटैच टू दिस, बी लविशली अटैच टू दिस जॉय ऑफ द वर्ल्ड, शब्द सुख, पूरा जो संसार का जॉय है, शब्द स्पर्श रब रूप रस गंध सुख है। किसी ने कहा यार ये जॉय में एक बात बताओ, सेवन फैक्टर्स है यस्टरडेज, इफ यू रिमेम्बर, अतृप्तिकरत्वम, दुख मिश्रितत्वम, बंधकत्वम, दीनत्वम, मूढ़त्वम, अविश्वसनीय तत्वम, फिर छः सात फैक्टर्स हैं, ये तो ही है, बट दीज जॉयज दैट वासना ओरिएंटेड जॉय हैव तारतम्य। वासना जो है ना बहुत जल्दी पूरी हो जाती है, तो फिर वो चीज़ मज़ा नहीं देती, थोड़ी देर बाद तुम्हें सीन जब दो लोग मिलते हैं, अरे वाह कहाँ थे वे, बहुत अच्छा लगा, लेकिन जो जॉय था ना उसको देखते देखते थोड़ी देर बाद नीचे आने लगता है। सो वासना विल ऑलवेज, द टाइम ऑफ जॉय इन द वासना इज वेरी स्मॉल, आफ्टर दैट देर इज अ डाउन, फिर वो चीज़ हमें मज़ा नहीं देती उतनी जितना उस मोमेंट पे दिया था, पहली बार जब हम मिले थे या पहले देखा है इतने देर के बाद, वॉज वेरी हैप्पी, लेकिन ऐसे ऐसे वो नीचे गिर गए तो उसमें तारतम्य आ जाता है, नंबर एक बात है। नंबर दो बात है, यू आर डिपेंडेंट ऑन द प्रारब्ध, इनसाइड यू विल फील उसकी उसके संस्कार हो गए, ऐसे फिर पंखा वाला कहाँ गया, आज वो सामने वाला जो प्रेस कर रहा था वो कहाँ गया। सो द जॉय ऑफ अहंकार एंड ममता, नंबर वन इट हैज़ अ स्मॉल पीक, नंबर टू इट इज़ डिपेंडेंट, नंबर थ्री इट विल बी क्रिएटिंग वासना इन मी, नंबर फोर इट विल गो एंड आई विल बी लेफ्ट विदाउट दैट जॉय, इम्प्रेशन आई विल हैव बट आई विल नॉट हैव एक्सप्रेशन, दैट विल मेक मी इन टू डिप्रेशन, सो दिस विल ऑलवेज बी देयर। देयरफॉर इन मांडुक्य स्वस्थम सनिर्वाणम, सो द जॉय हैज टू बी स्वस्थम, स्वस्थम मीन्स
स्वस्थ मीन्स इट शुड बी ऑफ योर सेल्फ एंड इट शुड बी सनिर्वाणम, इट शुड नॉट बी ऑफ द वासना, बिकॉज वासना इज जॉय विल हैव अप एंड डाउन, वो फिर मजा नहीं आएगा उससे, फिर आप दूसरी चीज ढूंढो कुछ. स्वस्थम सनिर्वाणम अकथ्यम, अकथ्यम स्वस्थम सनिर्वाणम अकथ्यम. स्वस्थम इज ऑफ द सेल्फ, इट शुड नॉट बी आई हैव टू गो टू समथिंग एल्स. अहम का इदम के साथ जो जॉय होगा वो नहीं ठीक है. क्यों? क्योंकि देन पर्टिकुलर इदम इज रिक्वायर्ड, बट वेन अहम इज इन जॉय विद इट सेल्फ देन दैट इज कॉल्ड योर स्वस्थ, दैट इज कॉल्ड स्वस्थम. स्वस्थम सनिर्वाणम सुखम अकथ्यम, सुखम स्वस्थम सनिर्वाणम अकथ्यम, ये जॉय का लक्षण है. नाउ ये जॉय, इसलिए ये सब जॉय लोग छोड़ देते हैं क्योंकि उनको लगेगा इसमें तो कुछ है नहीं ऐसा. यदि अस्तु, अगर तुमको बहुत अच्छा लग रहा अस्तु एवं कुरु भव रस स्वादने लंपटत्वम, नो चेत, बट इफ यू डोंट हैव दिस टेंडेंसी टू एंजॉय बिकॉज यू हैव सीन द दोष इन दैट, तुमको लगा ही तो जॉय थोड़ी देर बाद नहीं रहेगा, खाने का सुख बहुत थोड़ी देर के लिए रहेगा, परिवार का सुख थोड़ी देर के लिए रहेगा. जब लेट फर्स्ट यू कम यू सी द मार्कशीट और एग्जाम, यू आर सो हैप्पी, आई हैव डिस्टिंक्शन, फ्यू डेज यू आर पफ्ड अप, आफ्टर दैट वो हवा निकल जाती, फिर वो सुख नहीं देती. तो हर चीज़ यहाँ, हर चीज़ का जॉय बहुत छोटा, नया घर बनता है लोग खुश होते हैं नया घर, नया आफ्टर दैट वही घर दूसरे बोलते हैं आपका घर बड़ा अच्छा है, बड़ा बढ़िया है, लेकिन आपका हाँ अब घर से ज़्यादा उसको सुनने का सुख है. फिर वो नहीं रहा, फिर वो सुख नहीं रहा जैसा था घर वाला. शुरू में लग रहा होगा घर आ गया, नया ये है वो है, फिर बाद में लगा पुराना वही लोग वही घर. नो चेत चेतः ओ चेतः ओ माई माइंड, अब देखो कितना लास्ट में कितना अच्छा कंक्लूड किया है. प्रविश सहसा प्लीज प्लंग, सहसा मीन्स इमीडिएटली, वेयर निर्विकल्प समाधो, ये कहाँ से निर्विकल्प समाधि कहे कहा गया. अगेन एंड गो बैक, मतलब ये सब किसी को नहीं भा रहा है. सपोजिंग इज नॉट गेटिंग एंजॉयमेंट, सी वी शुड बी कमिटेड ऑन दिस वे और दैट वे, डोंट बी अ मैन ऑफ नो आइडियल और मिक्स्ड मैन. मिक्स्ड मैन मीन्स हुज लव इज नॉट फिक्स्ड, देन ही इज मिक्स्ड. हु इज नॉट कमिटेड, हु इज नॉट फर्म, हु डजेंट बिलोंग टू अन आइडियल, या तो श्रेयस मार्ग में हो जाए तो प्रयास के, लेकिन कहो कहीं भी पूरी तरह हो बस, आई बी कंप्लीट वेर एवर यू आर. आधा अधूरा कच्चा मत रहो, या तो पक्का आलू रहे या तो कच्चा आलू रहे, ये तो आधा कच्चा इसको फेंक देना पड़ेगा. या तो दूध बन जाओ तो आइसक्रीम बन जाओ, बीच में मत बनो कुछ. लेकिन बीच वाले जो होते हैं ना, इधर क्यों ना उधर, नो चेत, तब क्या है, स्वस्थम शांतम. सो नो चेत चेतः प्रविश सहसा निर्विकल्पे समाधौ. अब निर्विकल्प समाधि क्या है, ध्यान देके सुनना. मैन ऑफ सेल्फिश एक्शन, मैन ऑफ सेल्फलेस एक्शन, मैन ऑफ डिवोशन, मैन ऑफ जिज्ञासा, मैन ऑफ लिसनिंग विद द टीचर, मैन ऑफ कंटम्पलेशन. याद आ रहा है, बोले हाँ कल बताया, अभी बताया, ओह सॉरी नींद आ गई थी, यहाँ सो भी नहीं सकती, यू कांट स्लीप ऑल्सो. सो नो चेत, नो चेत. अब व्हेन टीचर हैज टॉट यू समथिंग, देन यू गो इन योर रूम और गो एट सम प्लेस एंड यू इंटरनलाइज द टीचिंग बाई मेडिटेटिंग. मेडिटेटिंग इज अ प्रोसेस ऑफ एसिमिलेशन, लाइक द फूड यू ईट यू मंच इट, मंचिंग द फूड इज इंटरनलाइजिंग
ऐसे ऐसे कर रहे हो जो आप, ऐसे ऐसे आप उसको अपने लिए बना रहे हो। जो फूड दूसरा था वो सिस्टम के साथ एक होने जा रहा है, इट इज़ गोइंग टू गिव यू हेल्थ। सिमिलरली नॉलेज मिल गई, आफ्टर दैट नॉलेज दृष्टा हम हैं, ये दृश्य है, दृष्टा दृश्य का संबंध नहीं होता है, बस इसको तुम बस पकड़ लो, इसमें ड्वेल करो। ड्वेलिंग अपॉन द टीचिंग गिवन बाय द टीचर विदाउट द टीचर, विदाउट द प्रवचन गोइंग ऑन, व्हेन यू रिप्ले ऑल द टीचिंग, रिप्ले, रिवाइंड इट एंड रिप्ले, लाइक एक्शन रिप्ले होता है ना, एक्शन रिप्ले देखा है मैच में, तो एक्शन तो शॉट तो ऐसे मारा उसने, और लेकिन जब वो दिखाएंगे एक्शन रिप्ले तो ऐसे दिखाएंगे, लाइक दैट वो एक्शन रिप्ले होगा उसी पर हमें जगानील किया कि करना पड़ता सो जरा, तो उसी तरह से नहीं तुम लोग को नहीं बाकी लोग, तो उसी प्रकार से सो व्हेन यू हैव हर्ड, और फिर बोलो कि आत्मा चेतन थी, आत्मा दृष्टा, दृष्टा क्या होता है, व्हाट इज दृष्टा, देन यू से दृष्टा दृश्य से अलग है, नंबर दो दृश्य दृष्टा का दृष्टा नहीं होगा, नंबर तीन जो है दृष्टा चेतन है, नंबर फोर जो है दृष्टा का दृष्टा नहीं होगा, नंबर फाइव जो है इसलिए दृष्टा निराकार होगा, नंबर सिक्स दृष्टा में ही होगा, तो निराकार वर्ल्ड के अंदर कैसे होगा, वर्ल्ड उसमें होगा। अब इसको आप इंटरनलाइज कर रहे हो इतनी देर तक, व्हेन यू स्टार्ट थिंकिंग फॉर अ लॉन्ग टाइम व्हाट हैपेंड, कंटेम्पलेटर इज नॉट अवेयर दैट आई एम कंटेम्पलेटिंग, व्हेन द नोअर एंड नोन आर नॉट सेपरेट, ध्यात्रु ध्येय परित्यज्य, ध्याता इज नॉट देयर, यू आर नॉट अवेयर दैट आई एम मेडिटेटिंग, दैट स्टेट इज कॉल्ड निर्विकल, वी हैव मर्ज्ड इन द सेल्फ ओनली, उसको निर्विकल हम कभी कभी, वेरी शॉर्ट, बहुत लंबा टॉपिक है, तो टोटली फोकस्ड यू आर एब्सॉर्ब्ड, एंड दिस अ प्रोसेस ऑफ कंटेम्पलेशन, एक रास्ते में आता है, इट्स नॉट नेसेसरी। ठीक, उड़िया से किसी ने पूछा भाई समाधि क्या होती है, तो उन्होंने बहुत बोला जैसे कि बिल्ली चूहे को देखती है जब बहुत देर तक, और वैसे जा रही है उसके पीछे पीछे, तो बोले उस समाधि में उसके मन में चूहाकार वृत्ति है, उसके मन में वही वृत्ति है, और कोई वृत्ति है ही नहीं, इन द माइंड ऑफ दैट कैट ओनली थॉट ऑफ रैट इज देयर, टोटली एब्जॉर्ब्ड है, कोई आस पास जाएगा देखेगी नहीं वो बिल्ली, इतनी है और धीरे धीरे ऐसे से चल रही है, धीरे धीरे एकदम फोकस्ड है, न यहाँ न वहाँ न यहाँ, उसी तरह से यत्रो परमते चित्तम निरुद्धम योग सेवया यत्र चैवात्मनात्मानम पश्यन्नात्मनि तुष्यति सुखम आत्यांतिकम यत्तद बुद्धिग्राह्यमतीन्द्रियम वेत्ति यत्र न चैवायम स्थितश्चलति तत्त्वतः। ये जो निर्विकल समाधि इज मेंशन इन सिक्स चैप्टर। ठीक, अगर आपके पास नहीं है इतना बड़ा सुख है, स्वस्थम सुख शुड बी ऑफ द सेल्फ, सुख शुड बी विदाउट मूवमेंट ऑफ द सेंस ऑर्गन, सुख शुड बी विदाउट द वासना, एंड सुख शुड नॉट बी ऑब्जेक्टिफाइबल, दीज आर द फोर क्वालिटीज डिस्कॉल्ड उत्तम सुख इन मांडुक्य कार्य का, स्वस्थम शांतम सनिर्वाणम अकथ्यम सुखम उत्तम, एंड दिस इज कॉल्ड द सुख ऑफ द सेल्फ। अब इसमें ना तारतम है, ये नहीं कि आज मजा नहीं आएगा क्योंकि समाधि तो एक बार हो गई है, ऐसा नहीं है, उसमें तारतम्य नहीं है, उसमें फिर दूसरे को नहीं ढूंढना है कि शादी के पहले लड़की चाहिए थी, शादी के बाद बच्चा चाहिए था,
बच्चे के बाद अच्छा स्कूल चाहिए था, अच्छे स्कूल के बाद अच्छा नंबर चाहिए था, अच्छा नंबर के बाद अच्छी क्लास चाहिए थी, अच्छी क्लास के बाद ग्रेजुएट हो जाए, 10th पास हो जाए, उसके बाद शादी हो जाए, उसके बाद कुछ और नहीं चाहिए। यम लब्ध्वा चा परम लाभम मन्यते नाधिगम्यता। जिसको जो यहाँ जिसको सुख मिल गया उसको सब मिला, यू डोंट नीड। एक प्रेयस है, एक श्रेयस है। नो चेत इफ यू हैव गॉट डिस्पैशनेट फ्रॉम द अर्लियर वन, दिस नो चेत चेता प्रविश सहसा निर्विकल्पे समाधो। ठीक है ना, ही इज बैक इन टू समाधि। वो कितना डिफरेंस दोनों में, ही इज कंपेयरिंग सो दैट कहाँ तुम वहाँ इतनी मेहनत करोगे, प्रारब्ध पे डिपेंडेंट हो, यू विल वर्क हार्ड देयर, अपमान मिलेगा, मान मिलेगा, पता नहीं कल वो चवर वाली आएगी कि नहीं आएगी, पता नहीं कवि आएंगे कि नहीं, सरस कवय जो थे अरस कवि आ जाए कोई तो क्या करें, किसी ने तारीफ ही किया नहीं ठीक से, आज कल वाला तारीफ बहुत अच्छा किया था उसने, आज पता नहीं कौन आ गया। अंदर का जो समाधि का सुख है या जो ज्ञान का सुख है, दैट इज वेरी बिग। ठीक, आई होप दिस इज क्लियर, स्पष्ट है ना? बोलो हाँ। बोले हाँ ठीक है। सो ही इज जस्ट टेलिंग क्या है, कहाँ वो कहाँ ये, देर इज नो कंपेरिजन बिटवीन द टू। जो है प्राप्त श्रेय सकल काम दुभास्त किम न्यस्तम पदम शिरसि विद्वशताम तत किम संपादिता प्रणयिना विभवैस्तत किम कल्पस्थितास्तनुव्रताम तनवस्तत किम ततक किम ततक किम ततक किम ततक किम, है ना, गुरुवाष्टक में आता है। अब बता रहे हैं, प्राप्त श्रेय सकल काम दुगा, somebody है सपोजिंग ऑल द विल्स एंड ऑल डिजायर्स आर सपोजिंग फुलफिल विच इज नॉट पॉसिबल, ततक किम, वाय सम डिजायर विल बी अनफुलफिल्ड। अब बताओ, ब्रह्मा जी भी, ब्रह्मा जी हैज द होल ब्रह्मांड, उनके अंदर भी डिजायर आ गई, उन्होंने सरस्वती जी को क्रिएट किया, वही इन्फैचुएट हो गए वो ब्रह्मा जी। जब तक आत्मज्ञान नहीं होगा, अनलेस यू हैव नॉलेज ऑफ द सेल्फ, दैट क्वाइटनेस वॉन्ट कम। अब इंद्र को गुस्सा आ गया, बताओ हम लोग गुस्सा इस वजह में आता है, भगवान कृष्ण स्टॉप्ड द पूजा ऑफ इंद्र, 7 days and night torrential rains, power is so much that you can drown the whole earth. And Indra took 7 days to understand that. हम लोगों को तो समझ में आ जाए कि जिसने उठा लिया पर्वत ही भगवान ही होगा भाई, मतलब वहां भी अहंकार नहीं जाता। तथा क्यों दुख तो हुआ अल्टीमेटली इंद्र, इतने बड़े होने के बाद भी, न्यस्तम पदम शिरसि विद्वशताम ततः किम। इफ योर वॉट इफ यू हैव प्लेस्ड योर फीट ऑन ऑल द हेड्स ऑफ द एनिमीज, वाई बिकॉज स्टिल एंगर एंड एरोगेंस इज देयर, भेद बुद्धि इज देयर, तुम फुलफिल नहीं रहोगे यार, मजा नहीं आएगा तुमको, सब कुछ तुमने किया तुमको सुख नहीं मिला तो करने से फायदा क्या हो। दिस इज वॉट मेक्स अ पर्सन साधु, उसको लगता है कि हम इतना कुछ करेंगे लेकिन हमको मजा नहीं आएगा, आई विल नॉट बी फुलफिल्ड, हमारा फियर नहीं जाएगा, माई एंगर विल नॉट गो, माई सॉरो विल नॉट गो, माई क्वाइटनेस विल नॉट बी देयर। क्या फायदा आपने, नेपोलियन को क्या फायदा हुआ, आफ्टर 3 years ऑफ हिज लाइफ लास्ट ही वॉज इम्प्रिजेंट। अशोका को क्या फायदा हुआ, या क्या नाम है इनका, अलेक्जेंडर को क्या फायदा हुआ, They conquered, looted, plundered. आखिर में सब बीमार पड़ गए, और they were killed, और they had diseases. Still that thirst was there. What you get out of it? इसको अकबर the great बोलते हैं, not at all great. क्या था, इतने हरेम थे उनके, हराम के थे सब, हीरम जिसको बोलते हो, so many women he used to be around. कितना इनकम्प्लीटनेस होगी, ऑल दो ही वॉज द किंग ऑफ द होल इंडिया, सच ए बिग किंगडम, बट इन साइड सो मच एम्प्टीनेस। ही वेंट एंड ही किल्ड नियर मेवाड़, सो मेनी हिंदूज, 30,000 पीपल वेर किल्ड इन वन डे। क्या मिला इन लोग को, स्टिल दैट एंगर डिड नॉट गो,
Still that fear from Rana Pratap had not gone. Still that completeness was not there. Tatakim. Mila kya aapko? Sampadita pranayino vibhavais tatakim. Supposing by your wealth you get all the, sampadita means you got, obtained all the friends by your wealth. Tatakim. You will not be fulfilled. A seeker is the one who wants the highest fulfillment. He wants the state of complete fearlessness. He wants the freedom from next birth. He wants that even if somebody is showering praises or somebody is showering abuses, I should be some and I should not be angry on that. His taste and demand is very high, which cannot be fulfilled by outer things. Kalpasthitastanubratam tanava tatakim. Supposing if you have, kitna tum laga rahe ho, abhi jinda rehne ke liye, doctor sahab kuch kar dijiye, doctor sahab kuch kar dijiye. Kya karoge jeevit rahe ke, tum kuch kaam to karde nahi ho. Tum bhajan to karte ho, to mari jao, achha hai. Kam se kam ek kamra khali ho jayega. Dimag log kharab karte. To, if you are living for whole cycle, kalpasthitaha tanubratam. Tanubratam means who are with the body. Whole life you live for thousands of years. Tatakim. What is the purpose of that? What is the gain of that? Matlab sab cheez itni tuch hai, even if you get the life of kalpa, even if you get the sovereignty of the whole world, even if you get all the desires fulfilled, what is the purpose? Because it has not given you that completeness. अंदर की दरिद्रता नहीं गई, तृष्णा नहीं गई, डर नहीं गया, घबराहट नहीं गई, चिंता नहीं गई, फियर नहीं गया. तुमने क्या किया फिर? योर अचीवमेंट वॉज नॉट देयर. देर इज सो मच यू आर बैडली अफेक्टेड बाई द थिंग्स. तो तक किम, वॉट इज द पर्पज ऑफ दैट दैट ही इज सेइंग. ठीक है ना? ही इज पिन पॉइंटिंग इट. वॉट इज दैट? क्या फायदा क्या हुआ? इंद्र बनते हैं, अहिल्या को चीट करते हैं, बताओ. इंद्र जो है, सच अ पावर इज देयर इन द इंद्र दैट इट इज द डेड ऑफ नाइट, आधी रात है. ही कैन क्रिएट द डॉन जिससे कि गौतम ऋषि कैन गो आउट. सो गौतम ऋषि क्रिएटेड अ डॉन बिकॉज ही लाइक्ड अहिल्या. ही वॉज इन्फैचुएटेड बाय अहिल्या एंड ही वेंट अवे. इतनी पावर है. अब इंद्र वेंट, गौतम ऋषि वेंट अवे फॉर मॉर्निंग बाथ एंड ऑल दैट. देन ही कम्स, ही कितना झूठ है. एंड ही टुक द गाइज, इतनी भी शक्ति है कि ही कैन टेक द फॉर्म ऑफ गौतम ऋषि. इतनी बड़ी बड़ी पावर इन लोग के पास. हम लोग को तो मेकअप करने में काफ़ी टाइम चला था, उसी फेस को ठीक नहीं कर पाते. दिन में 10 बार तो बाल ठीक करना पड़ता. इनके पास ही गौतम ऋषि बन गए. एंड ही वेंट टू अहिल्या एंड ही चीटेड हर. और दे समबडी से, सम पीपल से दैट अहिल्या न्यू आल्सो, बट व्हाट एवर द रीजन, बट सो मच डिजायर इज देयर दैट तुमने ऋषि को तो चीट कर लिया, गौतम ऋषि को चीट किया. यू हैड चीटेड गौतम ऋषि, यू हैड डिसीव्ड हिम. सो मच डिजायर्स आर देयर एंड यू आर द लॉर्ड ऑफ ऑल रेन. You are the lord of all devatas. Whole earth you can reign in it. Kya power hai yaar. Yahan ek balti pani dalne mein haath dard kar jayega. Aur he can shower rain. Ye balti nikalne mein haath dard kar jaye. Wheel pe hai phalana dimag ka. And he can rain and torrential for non-stop for days and months and drown the whole earth. उनकी डिजायर नहीं गई. क्या फायदा है ऐसे पद का? व्हाट इज द पर्पज अनलेस यू हैव डिस्पैशन एंड डिवोशन एंड नॉलेज? व्हाट इज द पर्पज ऑफ एवरीथिंग? विल नथिंग विल गिव यू जॉय इवन यू बिकम देवता एंड ब्रह्मा जी. दिस इज व्हाट इज द डिस्पैशन पोर्शन हियर. तथा किम एंड अल्टीमेटली यू डू एवरीथिंग फॉर दैट आई शुड गिव जॉय विच शुड बी एट ऑल टाइम विद एवरीबडी at all place without effort and innermost
five things, then the joy I want. If this joy I cannot have, what is that which will give me this? This is what, nothing I want lesser than that. Our taste bahut high hai. Hum, the one who is a billionaire's child, he will not take the scavenger's biscuit from the road. He has his own high taste biscuit. Uska alagi biscuit, uski alagi chai hai, uski alagi cup hai. उसकी अलग ही प्लेट होगी. सिमिलरली सीकर्स माइंड इज सो हाई, उसको बहुत बड़ा सुख चाहिए, वो लॉन्ग लास्टिंग सुख चाहिए, उसको कॉजलेस सुख चाहिए, उसको अपना आपा ही चाहिए. उस नथिंग कैन सेटिस्फाई हिम. ही इज बर्निंग टू गेट दैट एंड टू रिवील इट, बिकॉज इफ इट इज नोन बाय नॉलेज, आई वॉन्ट दैट नॉलेज. दिस इज वॉट मेक्स हिम सीकर, अदरवाइज ही इज नॉट एट ऑल सीकर. If you are satisfied by getting anything and you stop seeking, then that is a low class. Taste, mental, emotional, spiritual taste, high banao. This is your dispassion from devatas also, dispassion from money also, dispassion from power also. Mil gaya to kaun badi cheez mil gayi yaar? Kya badi cheez mil gayi? Isme badi cheez kaun si thi? We'll see more in next class. Therefore, वरण शुद्धि इज वेरी रिक्वायर्ड. वरण टेक्स यू टू स्मरण, स्मरण टेक्स यू टू करण, करण टेक्स यू टू शरण. आई हैव टोल्ड इट ऑल्सो. पक्का करना है कि यही चाहने लायक यही चीज है यहाँ पे. वर्थ ऑब्टेनिंग इज दिस थिंग, वर्थ रियलाइजिंग इज गॉड ओनली, वर्थ अटेनिंग इज सेल्फ ओनली, वर्थ नोइंग इज सेल्फ ओनली. दिस इज कॉल्ड प्राप्तव्य क्या है, ज्ञातव्य क्या है, नंबर वन पॉइंट. नंबर टू, स्मरण शुड कम एवरी टाइम. नंबर थ्री, ऑल माई करण आर फॉर स्मरण एंड वरण. एंड नंबर फोर, देन शरण कम्स, आई एम एंड आई टेक रिफ्यूज इन गॉड टू गेट दैट. एंड अल्टीमेटली हरण इज फ्रॉम गॉड साइड, ही विल टेक अवे ऑल माई अविद्या एंड अहंकार. सो वरण, स्मरण, करण, शरण, दिस इज फ्रॉम जीव एंड हरण इज फ्रॉम गॉड. हरे कृष्णा हरे कृष्णा, हर हर महादेव. ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते. ओम शांति शांति शांति. हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः. हरि ओम.